अस्सलामुअलैकुम भाइयों, क्या हाल हैं। आज हम मौजूद हैं डिसेंट कैटल फार्म में, सोहराब गोथ गाय मंडी में। सुबह 7 बजे का टाइम हो रहा है। आइए इनकी कलेक्शन चेक करते हैं। माशाल्लाह, काफ़ी हैवी बछड़ा है। नाव झलर वाला, काफ़ी हैवी है। माशाल्लाह, लाल बछड़ा बैठा हुआ ही इतना बड़ा लग रहा है माशाल्लाह से। ये बहुत हैवी है। छोटे बछड़े हैं नहीं इनके पास, सारे बड़े बछड़े ही हैं। और देखते हैं। माशाल्लाह, गुलाबी नाक में है ये। काफ़ी खूबसूरत बछड़ा है माशाल्लाह। माशाल्लाह भाई, नुकरा बछड़ा। नुकरे और भी हैं इनके पास, दिखाते हैं हम आपको। ये देखिए माशाल्लाह, काफ़ी भारी भारी बछड़े, बहुत खूबसूरत है। माशाल्लाह भाई, ये एक और नुकरा है। और भी बछड़े दिखाते हैं हम आपको। ये देखिए गुलाबी बछड़ा है, लाल कान में। सुभान अल्लाह, बहुत खूबसूरत बछड़ा है। बहुत प्यारा बछड़ा है, काफ़ी हैवी है। माशाल्लाह भाई, काफ़ी यूनिक प्रिंट है बछड़े का इस वाले का। एक आंख जो है वो इसकी लाल है और एक आंख वाइट है। पीछे से घुमा इसको, मोड़ को काफ़ी उधर हैवी जाएगा। बछड़ा है माशाल्लाह से, बहुत प्यारा बछड़ा है। और देखते हैं भाई इनके बछड़े। बछियाँ नहीं है ज़्यादातर इनके पास, बछड़े ही हैं। माशाल्लाह, बहुत प्यारा लुक आ रहा है इसका। माशाल्लाह भाई, काफ़ी भारी बछड़े हैं भाई। सारे भारी बछड़े हैं इनके पास, कोई छोटा बछड़ा नहीं मिलेगा आपको। सारे बड़े बड़े जानवर हैं। माशाल्लाह, ये आ गया अब लग बछड़ा। भाइयों, ये थी इनकी कलेक्शन। मिलते हैं आपसे नई वीडियो में। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। तब तक अल्लाह हाफ़िज़।